अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं आज आपको दिखाऊंगा विलेज व्लॉग में विलेज के सैर सपाटा। ठीक है, इसमें मुख्तलिफ आपको मैं आज फलों का जो भी दरख्त होता है, ठीक है, वो मैं आपको दिखाऊंगा और उसके अलावा मैं आपको अपने फसल की सैर करवाऊंगा। आप लोगों ने लाजमी देखनी है, एंड तक वीडियो देखनी है और इसमें आप मुख्तलिफ सीन देखोगे जिसका आपको पता नहीं है, वो आप कमेंट करके पूछ भी सकते हो। तो ये दिलचस्प वीडियो होने वाली है, दिलचस्प, ठीक है, और इसमें इंटरटेनमेंट भी होगी। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि ये पौधा, ठीक है, ये लीमू है, ठीक है, यानी कि आप शहरों में अक्सर देखा होगा। आजकल इसकी बहुत मार्केट है क्योंकि ये पानी में बहुत इस्तेमाल होता है, ठीक है। शिकवंजी जिसको आप बोलते हो, ठीक है, इसमें मीठी शिकवंजी भी होती है और नमक वाली भी, सादा, ठीक है। ये हमने तकरीबन 4 साल पहले लगाया था। ये खुद मैंने बै करके लाया था। ये तकरीबन मुझे मिला था 150 का, 150 रुपये में। बिल्कुल उस वक्त छोटा सा था, तकरीबन 1 फुट 2 फुट का था, ठीक है। तो उस वक्त मैं यूनिवर्सिटी जाता था, तो वहाँ से मैंने यूनिवर्सिटी के साथ ही एक नर्सरी थी, वहाँ पर मैंने इसको ना बैग किया। इसमें एक और मैंने एक आम का पौधा लाया था, वो तकरीबन मुझे 300 रुपये का मिला था। वो भी इसी जगह पर लगाया था, पर वो अनफॉर्चुनेटली वो नहीं उग सका, वो यानी कि ख़त्म हो गया था, सूख गया था। तो ये मेरे अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हुआ। देखो अल्हम्दुलिल्लाह आज बहुत बड़ा ये पौधा बन चुका है, ठीक है। ये देखो कितने प्यारे इसके फ्लावर हैं, ठीक है, फूल इसके बहुत प्यारे होते हैं, बहुत आला किस्म के। इस तरह थे, इस तरह चमेली के फूल हैं, ये चेक कर सकते हो। ये है आम का दरख्त, ठीक है, ये बिल्कुल खुशक हो चुका है, सूख गया है, ठीक है, बेजान हो चुका है। ये देखिए एक छोटा सा पत्ता है, नज़र आपको आ रहा है। बस यार पता नहीं इसको क्या बीमारी है, समझ से बाला तर है, ठीक है। कोई वीडियो देख रहा है इसके बारे में तो इसका कोई अच्छा सा इलाज लाजमी अपने लोगों ने कमेंट में बताना है। ये है टाली, ठीक है, ये देख सकते हो, ये खूबसूरत नज़ारा चेक करो, ये कमान। आप लोगों ने ये कमेंट में बताना है कि ये किस लिए इस्तेमाल होता है। मैंने ऑलरेडी इस पर वीडियो बनाई हुई है, अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो वो आप देख सकते हो, ठीक है। मेरी प्रोफाइल ओपन करो, आप ये वीडियो देख सकते हो, इसकी मैंने तफसील से वीडियो बनाई थी। अगर आप लोगों को नहीं पता तो लाजमी आपने कमेंट में बताना है कि ये क्या चीज़ है। ये है शतूत, चेक कर सकते हो इसका नज़ारा। अभी इसका फल नहीं है क्योंकि ये इसका जो फल का दुरानी होता है वो मार्च अप्रैल में होता है। अभी इसका जो फल है वो ख़त्म हो चुका है। अभी बस ये 1 साल वेट करेगा, उसके बाद ही पार में इसका सीज़न आएगा, ठीक है। यह है अमरूद, इसका सीज़न बिल्कुल अनकरीब है, बिल्कुल अनकरीब है। ये देख सकते हो अमरूद, ठीक है, छोटे छोटे हैं। ये देखो अमरूद, ठीक है, छोटे छोटे अमरूद हैं अभी बिल्कुल। ये मेरे हाथ में भी है, अभी मैंने तोड़े हैं, ठीक है। ये जस्ट हमने अपने लिए लगाया है, इसमें किसी का कोई लेना देना नहीं, यानी कि कोई हम इसको बाहर सेल नहीं करते। ये चेक करो विलेज का नज़ारा, खूबसूरत मंजर आप चेक कर सकते हो। इंतहाई आला किस्म का ये चेक करो। ये मैं आपको जामुन दिखाता हूँ, ठीक है, करीब से। ये है सब्ज़ी, ठीक है, इसमें ये जो आपको नज़र आ रहा है ये पेठा कद्दू जो बड़े वाला होता है, एक छोटे वाला होता है वो कद्दू शरीफ होता है, और ये है बड़े वाला पेठा कद्दू, इसको हलवा कद्दू भी बोलते हैं, ठीक है। ये चेक करें,
ये है भिंडी तोरी, ठीक है। ये भिंडी तोरी आप देख सकते हो। अगर आपने पहले नहीं इसका पौधा देखा हुआ तो देख सकते हो। ना इसका कोई बड़ा रुख होता है, ना ही इसका कोई बहुत छोटा सा पौधा होता है, ठीक है। होता बड़े दरख्त की शक्ल में है। ये चेक करो, ये है तोरी, काली तोरी जिसको बोलते हैं हम, ठीक है। ये काली तोरी है। ये देखो कितने प्यारे खूबसूरत फ्लावर, ये इंतहाई फ्लावर हैं। ये हमारे काम के नहीं है, बस हमने इसको काटना है, ये खुशक हो जाए उसके बाद हम इसको जला देंगे, ठीक है। ये अक्सर आपने देखा है कि आपको गिफ्ट एज ए आप गिफ्ट होते हैं ना, जिस तरह होते हैं वो, जिस तरह ये गुलाब के फूल आपको दस्ता मिलता है ना, इस तरह ये भी आपको शहरों में मिलते हैं। पर हमारे यहाँ इसकी कोई औकात नहीं है। ये लोग फ्री में काट कर ले जाते हैं और बाद में आपको ये गिफ्ट मिलते हैं। ये चेक करो, ये लो जिसका आप सबको इंतज़ार था, ये चेक करो, जामुन, ठीक है। ये कच्चे भी जामुन है, पक्के हुए भी जामुन है, ठीक है। आप चेक कर सकते हो। ये देखो जामुन, ठीक है, सुबह लाल काले शाह, और इसमें फल पक्के भी हुए हैं और कच्चे भी हैं, ठीक है। चेक कर सकते हो आप। ये देखो वीडियो लंबी हो रही है तो ये चेक करो कितना प्यारा सीन है, ठीक है। ये चेक करो, ये चेक करो, ठीक है। इस तरह के होते हैं बड़े बड़े जामुन, ठीक है। ये जामुन का बहुत बड़ा दरख्त है, बहुत बड़ा दरख्त है, ठीक है। ये चेक करो, और ये भी चेक करो, वो भी जामुन है, वो भी जामुन है, वो भी जामुन है। ये मस्जिद है, ठीक है। ये मस्जिद है, आप चेक कर सकते हो। तो ये रहा वीडियो का एंड। अल्लाह हाफिज़। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाजमी शेयर करना अपने दोस्तों में, मालूमात में इजाफ़ा होगा उनकी भी और मुझे भी फ़ायदा होगा। ये हमारा घर चेक कर सकते हो, ये हमारी हैं बकरियां, ये भी चेक कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाजमी शेयर करनी है, सब्सक्राइब भी करना है। अल्लाह हाफिज़।